दोस्तों, ये जो खूबसूरत से फूल आप देख रहे हैं, ये गैज़निया फ्लावर प्लांट्स हैं। यह खूबसूरत सजावटी लो मेंटेनेंस पौधे हैं। यह पौधा दक्षिण अफ्रीका का मूल निवासी है। अच्छे पॉलिनेटर होने के साथ साथ इसके औषधीय गुणों के कारण इसे ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में ट्रेजर फ्लावर्स भी कहते हैं तथा इसका उपयोग मेडिसिन्स में किया जाता है। इसका उपयोग परफ्यूम्स, कॉस्मेटिक्स और फ्रेग्रेंस ऑयल्स में भी किया जाता है। ये फूल समृद्धि का प्रतीक हैं। और ये देखिए, इसके बीचों बीच ये जो कांटेदार सा आपको तना दिख रहा है, दोस्तों ये थॉर्नी सिल्क फ्लॉस ट्री है।